ऐसे ही रीड करता हूँ। मैं ज़्यादा इसके कमेंट भी नहीं कर सकता, मुझे बहुत मदद नहीं है। मैं बताता नहीं हो सकता है, पता क्या होता है, इफेक्ट क्या होता है। देख एक वर्ड होता है मैनिपुलेशन। हाय गाइस, बॉनफायर कर रहे हैं रात को। यहाँ पे ना जंगली जानवर भी आ जाते हैं, बट लेट्स सी। आप देख सकते हो यहाँ बहुत सारे पहाड़ थे, अभी कुछ भी नहीं दिख रहा, अंधेरा है। अगर यहाँ कोई गिर गया तो पता भी नहीं चलेगा यार कहाँ गया। बॉनफायर इन तोश। ये हमारा रूम है, उधर भी वो लोग बॉनफायर कर रहे हैं। एंड वी आर प्लानिंग कि यहीं पे हम खाना खा लें, बिकॉज कौन जाएगा यार, इतनी ठंड है यार यहाँ पे। लाइक इतनी ठंड है कि आप लगा लो दिसंबर में। ये 500 रुपए में। अपने व्यूअर्स को कुछ तो बताओ, कुछ इन डेप्थ नॉलेज दो। आई एम सॉरी वो आपको सही से एक्सप्लेन नहीं कर पाया, बट आई विल टेक केयर ऑफ इट। ओके, बिकॉज़ सी दिस इज 500 रुपीस, तो मुझे लगा ये 500 रुपए के हिसाब से कम है, तो मुझे पता नहीं पता लकड़ी और है तो ठीक है। और हल्की की बारिश हो रही है, और अगर जरा सी भी ये बुझती तो उसमें मिट्टी के तेल डालने का अरेंजमेंट है। तो जय श्री कृष्ण। कम अगर आप अपनी लकड़ी लाएंगे तो 2-4 घंटे और जला लेंगे, तो मैं तो सजेस्ट करूंगा अपनी भी लकड़ी लेके आओ। बिल्कुल अपनी लकड़ी मत लेके आना, सामान बहुत हो जाता है। और हाँ, लकड़ी नहीं, स्वेटर जरूर लेके आना, क्योंकि हम स्वेटर नहीं लेके आ और हमारी क्या हालत हो रही है। और यहाँ पे ये नॉलेज नहीं दे पा रहे, मैं बताता हूँ आपको। यहाँ पे जो पॉटर है वो 200 रुपए में सामान लाता है, ये लकड़ी 500 रुपए की पड़ी है। मैं तो इन ऑल प्रोबेबिलिटीज यू आर एट अ लॉट ऑफ सेविंग। अपनी लकड़ी लाएं गाइज। यहाँ पे दिसंबर जनवरी जितनी ठंड है, सो देख के और हमारी तरह ट्रॉली ना लाए। एग्जैक्टली, ब्रिंग बैकपैक, ब्रिंग स्वेटर्स, ब्रिंग जैकेट। आप जून में भी अगर आप आ रहे हो तो यहाँ बहुत ठंड है। और आपके पास पैसा है, बाकी आप लकड़ी लाना चाहते हो तो जैसे कि आपको रेड जैकेट वाले भैया ने बोला, तो आपकी मर्जी है। व्हाट डू यू मीन बाय रेड जैकेट वाले भैया? सी गर्ल्स, इसी वजह से मैं सिंगल हूँ। ये हमारे दोस्त चाहती नहीं है, सबको भैया बना देती है मैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स कि अगर आपके पास बहुत पैसे हैं तो कपड़े ना भी डाल चलेगा। यहाँ पे नेपाली मार्केट है और भी है, आप कपड़े खरीद सकते हैं। लेट्स ऑर्डर फूड। और मैं ये बोलना चाहती हूँ, यहाँ पे नेटवर्क भी नहीं आता और यहाँ पे कोई वाईफाई भी नहीं है। अगर वाईफाई चाहिए तो सिर्फ कैफे में है, इसलिए आपको जिसको कॉल करना है आप पहले कॉल करके आए, ट्रैकिंग टाइम पे कॉल कर लो। और दूसरा स्टोन एज नाम है इस रिजॉर्ट का, जो भी कह लो, कैंप रिजॉर्ट। तो आपको स्टोन एज वाली ही फीलिंग आएगी। सो यहाँ पे स्टोन एज ही है, ना टीवी है ना इंटरनेट है, कुछ नहीं है। कुछ नहीं है। आप स्टोन एज है तो आप ये लाइक you just have to be like Stone Age, and I feel it's good somewhat, but कुछ लोगों को अच्छा भी नहीं लगता, so up to everyone's personal choice। मजा आ रहा है क्योंकि हमें नहीं करेंगे किसी से बात, ठीक है? Okay, किसी को बात करनी है, हमें किसी से बात करनी है। cool guys, wish me happy birthday, bye।